हेलो दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल सीखो इंग्लिश में स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में बिहार बोर्ड के 12th क्लास के पोइट्री सेक्शन का फर्स्ट चैप्टर स्वीटेस्ट लव आई डोंट गो के समरी के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्वीटेस्ट लव आई डोंट गो हैज़ बीन रिटन बाय जॉन डन ने। स्वीटेस्ट लव आई डोंट गो को जॉन डन ने द्वारा लिखा गया। In this love lyrics, the poet is consoling his wife, telling her that he is going away not because he is tired of her or he wants a better lady there. That means इस प्रेम कविता में कवि अपने पत्नी को सांत्वना दे रहे हैं और उससे कहते हैं कि वे दूर जा रहे हैं क्योंकि वह उससे थके नहीं हैं या वहाँ एक सुंदर लेडी है, ऐसा उनके कहने का अर्थ नहीं। सिंस ही हैज़ टू पार्ट विथ हर वन डे, जैसा कि उन्हें एक न एक दिन उनसे अलग होना है। सो ही वांट्स टू रिहर्स टू लिव सेपरेटली फॉर सम टाइम, इसीलिए वह वैसा रहने के लिए पहले से अपने आप को रिहर्स कर रहे हैं। He says that the sun sets in the evening and rises again in the morning, but it has neither sense nor desire. जैसा कि वो एक सूरज का एग्जाम्पल देके कहते हैं कि सूरज शाम को डूब जाता है और सुबह में निकलता है, मतलब शाम को डूबता है और सुबह में फिर से निकल आता है, लेकिन उसके पास न कोई इच्छा होती है वापस आने के, फिर भी वह आता है। वैसे ही अपनी पत्नी को सांत्वना देते कि ही एज्योर्स हर डैट ही हैज सेंस एंड डिजायर टू कम बैक टू हर, सो ही विल कम बैक सूनर देन द सन। इसलिए वे अपनी पत्नी एनी मोर को सांत्वना देते हैं कि उसके पास कारण है, सेंस है एंड डिजायर है वापस लौटने का उसके पास, ही और सूरज से तेज गति से वापस आ जाएंगे। ही सेज मैंस पावर इज वेरी वीक, वे कहते हैं कि मनुष्य की जो शक्ति होती बहुत कमज़ोर हो जाती है। ही टेल्स हर नोट टू शेड टीयर्स बिकॉज डैट विल मेक हिम सैड एंड वीक, वे कहते हैं कि आंसू नहीं बहाने के लिए क्योंकि उसे उदास और कमज़ोर बना देती है। ही डज नॉट से टू थिंक ऑफ एनी इल ड्यूरिंग हिज जर्नी अदरवाइज डेस्टिनी में फुलफिल इट, वे किसी भी बुराई को सोचने के लिए नहीं कहते हैं ड्यूरिंग हिज जर्नी, अपनी यात्रा के दौरान, नहीं तो भाग्य भी इसे पूरा करने में लग जाती है। एट लास्ट, अंत में ही सेज, वे कहते हैं कि द पीपुल हु आर इन इच अदर्स हार्ट आर नेवर सेपरेट, वे कहते हैं फाइनल लाइन में यहाँ कि जो लोग एक दूसरे के दिल में रहते वे कभी अलग नहीं होते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।